व्हाट्सअप गाइस एंड गर्ल्स, मैं हूँ बाबा जैनदास। तो दोस्तों आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आपको सर्दी खांसी है तो क्या करना है। आपको दो मेडिसिन की जरूरत है, ये देख लीजिए। एक है एजिथ्रोमाइसिन 250 mg यानी कि 250 mg, ये एक एंटीबायोटिक है। एक है लिवोसिट्राजिन 5 mg का, जो कि एंटी एलर्जी का दवाई है। ये दोनों आपका चलेगा। ये आपका 70-80 रुपये के आसपास पड़ेगा, ये 60-70 रुपये के आसपास पड़ेगा, यानी कि लगभग 200 रुपये का आपका खर्चा पड़ेगा अगर आपको सर्दी खांसी कुछ भी हुआ है तो खाना कैसा है देखिए, मैं बता देता हूँ। ये आपका 3 दिन चलेगा, सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम 3 दिन चलेगा। 6-6 घंटा का गैप रखिएगा और खाली पेट मत खाइएगा, ठीक है ना। लिवोसिट्राजिन ये आपका दिन में 1 बार चलेगा, इसको भी खाली पेट मत खाइएगा। और कोशिश करिएगा कि जब भी आप इसको खाएं, कोशिश करिए रात को खाएं, क्योंकि इससे आपको थोड़ा नींद टाइप का लगेगा, शैडेशन इफेक्ट देगा। तो कोशिश करिए रात को खाएं। दिन को खा रहे तो गाड़ी वगैरह मत चलाइए, कोई भारी भरकम काम मत करिए अगर आप एंटी एलर्जी का कोई भी दवाई खा रहे तो ये आपका चलेगा 3 दिन, ये आपका चलेगा 5 दिन। ये आपका 10 टैबलेट में आता है, इसलिए 20 से काट दीजिएगा। और ये आपका डेली 1-1 खाइएगा, और ये सुबह शाम, ठीक है। 3 दिन ये, 5 दिन ये, आपका सर्दी खांसी ठीक हो जाएगा। सर्दी या खांसी कुछ भी हुआ है तो, क्योंकि एंटीबायोटिक चलता ही चलता है। जनरली कोई भी मेडिकल शॉप आपको ये दे के भगा देगा लेकिन ये करता है सर, लेकिन एंटीबायोटिक के साथ आपका 100% ठीक होगा ही होगा अगर आपको सर्दी खांसी हुआ है तो। अगर आपको मतलब बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है, पूरा चेस्ट में पेन, मतलब बहुत ज़्यादा ये टाइप का सांस लेने में प्रॉब्लम हो रहा है, तब आपको मोंटेलू कास्ट के साथ लिवोसिट्राजिन चलेगा। ये एक एफडीसी ड्रग्स है, इसमें मोंटेलू कास्ट भी है, लिवोसिट्राजिन भी है। मोंटेलू कास्ट 10 mg है, लिवोसिट्राजिन 5 mg का है। ये थोड़ा महंगा पड़ेगा, आपका 150 रुपये के आसपास पड़ेगा, ठीक है ना। जब ये खाइएगा तो ये वाला मत खाइएगा, यानी दोनों चला रहे, ठीक है ना। ये 60 रुपये का, ये 120 रुपये के आसपास पड़ेगा, ठीक है ना। तब आपको ये करना है कि एंटीबायोटिक चला दीजिए, एजिथ्रोमाइसिन 250 mg का, और एक मोंटेलू कास्ट लिवोसिट्राजिन के साथ 3 दिन, या 3 दिन या 5 दिन सर्दी खांसी ठीक हो जाएगा आपका, ठीक है। और कोई सवाल होगा तो मैं कमेंट सेक्शन में जानना चाहूँगा। अगला वीडियो मिलता है दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय। और मैं बता देता हूँ दोस्तों, सर्दी की एलर्जी होता है, आप कोई भी एलर्जी का दवाई खा सकते हैं, चाहे ब्लास्टिन हो गया, फेक्सोफेनाडाइन हो गया, सिट्राजिन हो गया। लिवोसिट्राजिन 3rd जनरेशन का सबसे सेफ है, सेफ माना जाता है इसको, इसलिए लिवोसिट्राजिन ही कोई भी डॉक्टर आपको देगा, इसलिए मैं उसी का नाम बता रहा हूँ। और कोई भी एंटीबायोटिक, चाहे वो एजिथ्रोमाइसिन हो, एमोक्सिलिन हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाय।